हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? उम्मीद रखता हूँ कि आप इंजॉय कर रहे होंगे। इसी तरीके से हमारी वीडियोस भी आप इंजॉय कर रहे होंगे, उम्मीद रखता हूँ ऐसी। आज की जो वीडियो है वो कुछ डिफरेंट होने वाली है, बहुत अलग होने वाली है, बहुत मज़ेदार होने वाली है। क्योंकि बहुत सारे व्यूअर्स पूछ रहे हैं कि सर गाड़ी का नॉइस लेवल कैसा है, क्रेटा गाड़ी का नॉइस लेवल कैसा है। तो अब मैंने ये कैमरा आपके लिए ऑन कर दिया है और आप खुद सुन के देख ले हो, और मैं अगले 1 मिनट के लिए कुछ भी नहीं बोलूँगा और आपने खुद चेक करना है कि इसका इंजन नॉइस कैसा है। सिर्फ इस समय एसी ज़रूर ऑन है, आप देख सकते हैं एसी ऑन है, म्यूज़िक सिस्टम मैंने बंद कर दिया है और खुद आप चेक करो। 1 मिनट के लिए मैं कुछ भी नहीं बोलूँगा। एंड द टाइम स्टार्ट्स नाउ। इस टाइम में केवल आपने नॉइज़ सुनना है और कुछ भी नहीं सुनना। ये ऑटोमेटिक गाड़ी है, इसलिए मैं गियर्स को खुद चेंज कर नहीं रहा हूँ, ऑटोमेटिकली इसने चेंज होने हैं। इसमें मेरी गाड़ी 65 के आसपास, आप मीटर चेक कर सकते हैं, स्पीड पर चल रही है। तो खुद देखिएगा आपको नॉइस कैसी लगी। अब इसके बाद, वैसे तो आज बहुत गर्मी है, मैं एसी भी ऑफ करके 1 मिनट के लिए गाड़ी चला के दिखाऊंगा, तो आप उसको भी चेक करिएगा कि एसी के साथ आपको कितनी लगी और विदाउट एसी आपको नॉइस लेवल इसका कितना लगा। बस अब देखिएगा, अब मैं एसी को ऑफ़ करने लगा हूँ, टर्न ले रहा हूँ रोड की तरफ। अब मैं एसी को ऑफ़ करूँगा, गर्मी बहुत ज़्यादा है इस समय, 35 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर है। चलिए अब आपके सामने मैं एसी को ऑफ़ करने लगा हूँ। ये मैंने ऑफ़ का बटन प्रेस किया, अब एसी ऑफ हो चुका है। अब सुनिएगा इसका नॉइस लेवल कितना है। इस समय जो गाड़ी की स्पीड है वो मेरे को 45 पे गाड़ी चल रही है, 60 आ गई है। अब मैं गाड़ी 60 पर ही चलाता रहूँगा। तो अब ध्यान से सुनिएगा इसकी नॉइस लेवल। मेरे को उम्मीद है कि आपको ये चीज़ क्लियर हो चुकी होगी। बहुत माइन्यूट सा, बहुत हल्का सा, अगर मैं बोलूँ नाम मात्र सा ही मेरे को खुद नॉइस सुनने को मिला है। कोई इसमें नॉइस वाली बात नहीं है। कारण क्या है, अब मैं एसी को भी ऑन करने लगा हूँ क्योंकि बहुत गर्मी है इस समय। कारण क्या है? कारण सिर्फ यही है कि इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है ना, लोहा बहुत सॉलिड लगा हुआ, गाड़ी बहुत इन्होंने बढ़िया ढंग से बनाई है, सॉलिड कार बनाई है, जिसमें फालतू का जो नॉइस है वो सुनने को नहीं मिलता। और आपने ये चीज़ और चेक की होगी, इस गाड़ी में रोड का नॉइस भी नहीं आता। कई बार क्या होता है, हमिंग नॉइस बहुत होती है टायर्स की। मैंने देखा होगा, जब मैंने वीडियो 1 मिनट के लिए स्टिल की थी, मैंने जब अपना बोलना बंद कर दिया उस समय, अगर जब आप नॉइस चेक कर रहे थे, बहुत सारी गाड़ियों में क्या होता है, टायर्स का अपना नॉइस बहुत होता है, वो गाड़ी के अंदर आता है। इसमें हमिंग नॉइस भी नहीं है टायर्स की। और रोड, जैसे बड़े बड़े व्हीकल्स, इस समय जैसे मैं हाईवे पर हूँ इस समय, तो बड़े बड़े जो ट्रक्स जो दूसरी रोड से निकलते हैं, तो उनका नॉइस भी हमारी गाड़ियों के अंदर कई बार आ जाता है। तो ऐसा भी सुनने में अभी तक मेरे को कुछ नहीं मिला। और मैंने तकरीबन इस समय अपनी गाड़ी 5000 किलोमीटर के आसपास रन कर ली है। तो नॉइस लेवल बिल्कुल नहीं है, अच्छी गाड़ी है, अच्छा इसका बिल्डअप स्ट्रक्चर है, स्ट्रक्चर भी अच्छा है, लोहा भी अच्छा लगा। दरवाज़ा खोलो, पता लगता है कि आपने एक सॉलिड गाड़ी पकड़ी हुई है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो, जिससे ये पता लगा हो कि जैसे मैंने आपको एक अलग वीडियो दी है, मेरे को लगता नहीं है यूट्यूब पर कि किसी ने आपको नॉइस लेवल इतना बढ़िया तरीके से बताया हो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो उसको शेयर ज़रूर करेगा और चैनल भी सब्सक्राइब ज़रूर करेगा। थैंक यू।